हम महिलाएं अपने परिवार को संभालती हैं, हर रिश्ते को प्यार और जिम्मेदारी से निभाती हैं। लेकिन अब हमने सिर्फ घर ही नहीं बल्कि अपने सपनों को भी संवारने की ठानी है। हमने वर्क फ्रॉम होम बिजनेस करने का भी फैसला किया है ताकि परिवार की जिम्मेदारियां निभाते हुए आत्मनिर्भर बन सके। हर छोटा कदम हमें अपने लक्ष्य के और करीब ले जाता है। हम मानती हैं कि एक महिला जब खुद आगे बढ़ती है तो अपने पूरे परिवार को भी आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है।